अस्सलाम वालेकुम जी दोस्तों, ये मैं उनके दोस्त का न्यू रकबा है जो उन्होंने कुछ दिन पहले ख़रीदा है। तो इसके अंदर इन्होंने कुछ गंदम लगाई थी, तो कुछ तो जो है वो इन्होंने अपनी भैंसों के लिए चारा वगैरह लगाया था। ये इन्होंने जो चारा है वो है, इसे बरसन भी कहते हैं, शटाला भी कहते हैं और लूसन भी कहते हैं। ये हमारा छोटा चौधरी जो सबसे ज़्यादा इंजॉयमेंट कर रहा है। फरहान साहेब इधर को देखें, ये हमारा छोटा चौधरी है। और ये पौधे जो हैं, दरख्त, ये शरीन के हैं। बहुत ठंडी छांव होती है इनकी। माशाल्लाह इस जगह पे आकर एक चीज़ का बहुत मज़ा आया कि यहाँ सब्ज़ा बहुत है, ठंडी ठंडी छांव है। और ये हम अब इनके ये शटाला है, लूसन, शटाला, बरसन। शटाला दूसरा में लूसन। ये जी इनका छोटा सा एक बाग। आइए ये छोटे छोटे इनके साथ फल लगे हुए हैं। माल्टे का ये पौधे हैं, माल्टे का बाग है। और बीच में कुछ पौधे जो हैं वो मौसम्बी के हैं। ये बाजरा लगाया हुआ है इन्होंने। और ये बड़ी मक्खी का शहद लगा हुआ है, ये आप सामने देख सकते हैं। ये देखें, ये देख सकते हैं आप, बड़ी मक्खी का शहद लगा हुआ है। और ये घर में पड़ा हो तो काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। कभी भी कहीं भी ज़रूरत पड़ सकती है, आप बड़े को, बच्चे को, बूढ़े को दे सकते हैं। और ये शतूत के हैं दरख्त, बीच बीच में सही लगा हुआ है। ये शतूत है।